हैं। तो आज हमारे पास में है डेल का लैपटॉप। इस लैपटॉप में मदरबोर्ड ही चेंज करना होगा क्योंकि रिपेयर नहीं हो पा रहा है। इसकी HM67 ख़राब है। ये जो आप चिप देख रहे हैं, ये चिप ही शॉर्ट आ रही है इसकी। ये चिप शॉर्ट आ रही है तो मदरबोर्ड रिप्लेसमेंट करना ही बेहतर होगा इसके लिए। चाहे तो हम इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, लेकिन कस्टमर कह रहे हैं कि आप इसका मदरबोर्ड चेंज कर दीजिए। तो ये हमारे पास में नया मदरबोर्ड है, तो हम इसको इससे रिप्लेस करेंगे। ये देखिए सेम मदरबोर्ड है हमारे पास में, नया मदरबोर्ड आ चुका है और हम इसको रिप्लेसमेंट करेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे रिप्लेसमेंट होगा। थोड़ा सा पास आ जाइए कैमरामैन। सबसे पहले हीट सिंक हटा देंगे, प्रोसेसर को बाहर निकाल लेंगे, रैम को बाहर निकाल लेंगे और नए मदरबोर्ड में लगा देंगे। ये मेरा नया मदरबोर्ड है। ये मैंने रैम लगाई, ये मैंने प्रोसेसर लगाया। इसको मैं कस दूंगा और इसको ऑन करने के लिए मुझे डीसी जैक लगाना है। ये डीसी जैक लगाया और मुझे डिस्प्ले चेक करना है। और ये मैंने इसमें वीजे केबल लगाई। ये मैंने वीजे केबल लगाई। ये मैंने हीट सिंक लगाई और ये मैं इस पर पावर दे रहा हूँ। अब ये मैंने पावर लगाई इसमें। ये देखिए डिस्प्ले आ चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।